जैसा कि देख पा रहे होंगे ये हमारे पास एक सुजुकी एसएस है और दोस्तों इसके अंदर ना आवाज़ आ रही है, क्लच की तरफ से साउंड आ रहा है इसके इंजन में। तो ये अभी आपको आवाज़ सुनाते हैं और फिर इसका क्लच खोलेंगे। इसके क्लच में दिक्कत लग रही है हमें, ये देख पा रहे होंगे खच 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 की आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों ये आवाज़ को कैसे इसको ठीक करना है, कैसे इस केस को सॉल्व करना है, तो अभी इसको हम इसका क्लच खोलने जा रहे हैं क्योंकि हमें ये क्लच की तरफ से ये आवाज़ इसकी आ रही है। गाड़ी का बेल्ट भी आवाज़ करने लग जाता है। तो अभी हम बेल्ट को भी देख रहे हैं, ये बेल्ट मुझे लग रहा है कि ये ज़्यादा टाइट हो रही है और ये खच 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 की ये भी आवाज़ कर रही है। कई बार कितनी गाड़ियों में करती है ये। तो अब हम बेल्ट को इसका बेल्ट बदलेंगे और फिर देखते हैं दोस्तों की आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है। क्यों? क्योंकि बेल्ट की वजह से भी ये होता है। तो ये जैसा कि ये देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये नई बेल्ट इसके अंदर फिटिंग होने जा रही है और नई बेल्ट डाल के देखते हैं साउंड बंद होता है कि नहीं। तो जैसा कि दोस्तों ये देख पा रहे होंगे, नई बेल्ट डालने के बाद इसकी आवाज़ बिल्कुल भी बंद हो चुकी है। अगर आपके साथ भी ऐसा ही होता है तो आप बेल्ट को नहीं डालिए और आपका साउंड बंद हो जाएगा। तो दोस्तों ये बिल्कुल आवाज़ इसकी बिल्कुल बंद हो चुकी है। तो अब हम पूरी गाड़ी को पैक करने जा रहे हैं दोस्तों और फिर गाड़ी को डिलीवर कर देंगे। तो दोस्तों देख पा रहे होंगे इस तरीके की आवाज़ के लिए आप भी ऐसा करके और बेल्ट को चेक कीजिए। अगर आपका बेल्ट अगर आवाज़ कर रहा है, आप ऐसे ही गाड़ी को स्टार्ट कर लीजिए कवर खोल के और उसको उस तरीके से करके फिर कर लीजिए। तो दोस्तों जैसा कि अभी ये देख पा रहे होंगे, ये बिल्कुल पूरी तरह से आवाज़ बंद हो चुकी है। अभी पीछे आपको इसी वीडियो में आपने पीछे देखा था कि आवाज़ आ रही थी। तो दोस्तों ये बेल्ट की आवाज़ थी। अगर ऐसा कभी भी हो तो आप भी बेल्ट बदलिए, आपका साउंड बिल्कुल बदल जाएगा और बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और बेल्ट बदलना भी ज़रूरी है। और दोस्तों ये मत सोचिए कि बेल्ट ख़राब नहीं होती। बहुत से भाई लोग ये बोलते हैं कि बेल्टें ख़राब नहीं होती, वो तो टूटती है जब भी ख़राब होती है। ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। अगर बेल्ट देखने में सही है तब भी वो ख़राब हो जाती है और आवाज़ करती है, स्लिप करने लग जाती है, उसके अंदर के दांते भी ख़त्म हो जाते हैं। और दोस्तों बढ़िया से बढ़िया बेल्ट डालें, हमेशा लोकल बेल्ट का इस्तेमाल ना करें। तो अभी जैसा कि अभी ये देख पा रहे होंगे, ये बेल्ट की आवाज़ बिल्कुल साउंड बिल्कुल बंद हो चुकी है। हल्की सी ये टाइमिंग चेन की साउंड आ रही है दोस्तों, क्योंकि गाड़ी पुरानी है तो वो तो आएगी। तो दोस्तों इसी तरीके की कंटेंट लेके आते रहते हैं और वीडियो। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। और शेयर, सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिए क्योंकि दोस्तों बहुत मेहनत करके वीडियो बनाते हैं।